फिर से आप लोग का स्वागत है एक नए वीडियो में। आप लोग देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल बाइक पॉइंट खजोली। तो अभी हम बात करेंगे बाइक के रिंग पिस्टन को। बट ये जो रिंग पिस्टन आप देख रहे हैं मेरे पास, ये यामाहा क्रक्स बाइक का है। चाहे आपके पास यामाहा क्रक्स है, YBR है, इन सही बाइक में होता क्या है, जब हम बाइक में ब्लॉक बोर करवाते हैं, नया पिस्टन डाल करके बाइक में ब्लॉक को बोर करवाते हैं, जब बाइक व्हाइट स्मोक देने लगता है तो उस टाइम इंजन का काम करवाते हैं, बाइक में ब्लॉक बोर करवा देते हैं। तो ब्लॉक बोर करवाने के बाद हम लोग बाइक को, इंजन को टाइट कर देते हैं। क्लाइंट क्या करता है, बाइक को ओवर स्पीड ड्राइव करता है। ओवर स्पीड कभी ड्राइव करने के बाद होता है कि पिस्टन से टन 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 का साउंड आने लगता है। इसके लेकर मैकेनिक भाई लोग को प्रॉब्लम आई थी कि भाई देखिए इंजन बनाए थे और आप लोगों के पास कंप्लेन आई थी कि भैया देखिए इंजन का काम क्या था और पिस्टन में साउंड आ गया। तो अभी क्या करना है, पिस्टन में ऐसा क्या जुगाड़ करें जिससे पिस्टन में साउंड नहीं आए, इंजन गर्म होने के बाद पिस्टन में साउंड नहीं। खास करके दो ही बाइक में इंजन में पिस्टन में साउंड आए, 2-3 ऐसा बाइक है। सबसे पहले बात करते हैं यामाहा का क्रक्स बाइक में पिस्टन में साउंड आए, क्योंकि ब्लॉक जो है ना बिल्कुल लोहा का ब्लॉक है, काफी वजन होता है और इसमें क्या है बहुत जल्दी ब्लॉक गर्म हो जाता है। इसके लेकर पिस्टन से टन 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 का साउंड आने लगता है। उसके बाद बात कर लेते हीरो का ग्लैमर हो गया, सुपर स्प्लेंडर, ओल्ड मॉडल, उन समय पिस्टन से टन टन का साउंड आने लगता है। बट अभी जो देख रहे हैं कि होंडा शाइन ओल्ड मॉडल था, उस बाइक में पिस्टन से साउंड आया था। बट सबसे ज्यादा जो पिस्टन में साउंड आया तो वो आता है यामाहा क्रक्स बाइक में, YBR में, इन समय बाइक में पिस्टन में साउंड आता है। तो ओल्ड मॉडल में पहले मैकेनिक क्या करते, पिस्टन को गर्म करते थे। अब इसको कैसे गर्म करना है ताकि पिस्टन साउंड ना है। आपने भी कभी छेनी हथौड़ी बनवाया होगा, भाती वाले भाई के पास जाए तो आप देखा गर्म लोहा को पानी में डाल रहा है, ठंडा पानी में डालता है क्योंकि उसमें पानी चढ़ जाता है। लोहा का एक एक्चुअल टेम्पर है जिससे दबाव डालने को खराब नहीं होगा। तो वही ट्रिक का यूज करेंगे इस पिस्टन के अंदर, ताकि पिस्टन थोड़ा बाइक को, अगर हम नया इंजन फिट करने के बाद अगर बाइक को 30-40-50 का भी स्पीड ड्राइव कर देंगे, उस टाइम पिस्टन से टनटनाहट का साउंड नहीं आएगा। वैसे नॉर्मल ड्राइव करने के बाद भी अगर बाइक ओवर हीट हो जाती है उस टाइम पिस्टन से साउंड आने लगता है। पिस्टन से जल्दी साउंड नहीं है इंजन के काम करने के बाद। बट आप लोग अगर हीरो का बाइक में पिस्टन साउंड है, TVS में आ रहा है, बजाज में आ रहा है, यामाहा में आ रहा है, तो आप इस ट्रिक का यूज कर सकते हैं। बट वीडियो को कहीं से स्किप कीजिएगा, फिर आपको ट्रिक प्रॉपर समझ में नहीं आएगा। इसलिए आप लोग वीडियो को कहीं से स्किप नहीं, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, उसके बाद ही आप लोग को प्रॉपर इसका नॉलेज मिल पाएगा। नहीं रिंग को छेड़छाड़ करना है, नहीं गजल पिन को छेड़छाड़ करना है, नहीं लॉक को छेड़छाड़ करना है, नहीं ब्लॉक को साथ आपको कुछ करना है। जैसे ब्लॉक बोर करवा करके आपको देता है उसी पे आपको काम करना है। बट मेन जो काम करना पिस्टन में करना, पिस्टन के ऊपर पानी चढ़ाना है, यानी कि पिस्टन का जो इसका जो मेल लेयर है इसको थोड़ा हाई करना है, इसको हार्ड करना है जिससे पिस्टन में साउंड ना है। इसके लिए सबसे पहले चलना पड़ेगा आपको गैस के पास। पिस्टन को आपको गर्म कैसे करना है वो भी आपको बतला रहे हैं। बट इससे पहले आप लोग हमारे इस यूट्यूब चैनल बाइक पॉइंट खजोली को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लिए, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। पिस्टन को गर्म कैसे करना, चलिए आपको बतला रहे हैं। इसको हार्ड कैसे करना है ताकि पिस्टन से साउंड नहीं आए। कोई भी इस तरह का एक गिलास लेना है, या नहीं तो आपके पास जो चीज है उसी ट्रिक का आप यूज कीजिए। आपके पास जो सुविधा है वो आप उस हिसाब से आप काम कर सकते हैं। बट आपको यहाँ पे करना क्या है, गिलास के अंदर आपको इस तरह से 2-3 बोल्ट डाल देना है। इस तरह देखिए 2-3 बोल्ट डाल दे। अब क्या करना है, पिस्टन को इस तरह से पानी में डुबो देना है। पानी अभी बिल्कुल ठंडा है, गर्म नहीं है। उतना पानी देना है जितना कि पिस्टन से 1 इंच पानी ऊपर रहे। इसको थोड़ा कम कर लेते हैं, पानी काफी ज्यादा हो गया। देखिए पिस्टन से अभी ऊपर है पानी। अब क्या करना है, इस पिस्टन को आपको गैस पे रख देना है। यहाँ पे इसमें ज्यादातर होता था CT100 बाइक में, पिस्टन को इस तरह से गर्म किया जाता था ताकि पिस्टन से साउंड, ज्यादातर 2 स्ट्रोक बाइक में भी इस ट्रिक का यूज किया जाता था। बट अभी हम 4 स्ट्रोक बाइक में क्या करेंगे, इस पिस्टन जो देख रहे हैं ये जो पिस्टन है, पिस्टन को अभी बिल्कुल ठंडा पानी में देखिए हम इस तरह से डाल देते ताकि पिस्टन के ऊपर जो है लेयर बन जाएगा और पिस्टन का जो मेटल है वो काफी हार्ड हो जाएगा और पिस्टन से जल्दी टनटनाहट का साउंड नहीं आएगा और इंजन का साउंड आपको 4-5 साल तक नया देखने को मिलेगा। चलिए पिस्टन को यहाँ पे क्या करें, गर्म करा। काफी बाइक में हम इस ट्रिक का यूज करते हैं जिस बाइक में पिस्टन से साउंड आने लगता है। अब प्रॉब्लम 100% सॉर्ट आउट हो गया है। तो चलिए यहाँ पे गैस पे हम इसको रख देते हैं। अभी क्या गैस को जलाएंगे। अभी क्या चलिए हम गैस को जला लेते हैं। गैस को थोड़ा कम लो में आपको जलाना है। आपको उतना देर तक इसको गर्म करना है जब तक ये पानी जो है काफी गर्म है। पानी से जब थोड़ा वाष्प आने लगे उसके बाद आपको घड़ी टाइम देख करके इस पिस्टन को 5 मिनट तक इसको उबालना है। वो घड़ी टाइम देख करके 5 मिनट तक इसको उबालना है। चलिए हम सबसे पहले तो पानी से थोड़ा वाष्प ला लेते। जब वाष्प आने लगा उसके बाद आपको घड़ी टाइम देख करके 5 मिनट इसको उबालना है। पिस्टन को इस थोड़ा थोड़ा करके वाष्प आने लगा। तो अब यहाँ से क्या करना है, आपको 5 मिनट तक घड़ी टाइम देख करके उसको उबालते रहना ताकि पानी खौलने लगे। उस इसको 5 मिनट तक उबाल करना है। चलिए फटाफट से हम 5 मिनट स्टेप पूरा करते हैं।
तो क्या देखिए अभी 3 मिनट कंप्लीट हुआ, पानी देखिए किस तरह से उबल रहा है। इसके अंदर अभी भी पिस्टन रखा ही हुआ है, पिस्टन को बाहर नहीं निकाले। आपको एक चीज ध्यान रखना पड़ेगा कि इससे ऐसा बर्तन है जो गैस से बाहर नहीं गिरे। जिस टाइम उबलेगा तो उस टाइम गैस से बाहर भी गिर सकता है। ये चीज आपको ध्यान रखना है। मेरा पानी किस तरह से उबल रहा है, इसी तरह से आपको 5 मिनट तक उबालना है। पर 3 मिनट मेरा कंप्लीट है, 2 मिनट और हम वेट करेंगे, उसके बाद आप लोग को दिखलाएंगे इसको क्या करना है। पहले 2 मिनट में हम फटाफट से कंप्लीट कर लेते हैं। तो गैस देखिए पानी अभी भी खोल रहा है। 5 मिनट जो है हमारा फाइनली कंप्लीट हो चुका है। तो अब हम क्या करें, चलिए आहिस्ते से हम गैस को यहाँ पे कर लेते हैं बंद। देखिए पानी, गैस को हम बंद कर लिया। देखिए पानी के अंदर अभी पिस्टन है, देख रहे हैं आपको पिस्टन रहा। अब इसमें कुछ नहीं करना, ठंडा पानी वगैरह कुछ नहीं डालना है। इसको आहिस्ते से कोई चीज से पकड़ के इसको नीचे उतार लेना है। इसको ऐसे जगह रखना है जहाँ पे गिलास गिरे ना, नहीं इसके अंदर से पानी फेंकना। जैसे ही पिस्टन को बाहर निकालेंगे क्या होगा, पिस्टन जो है क्रैक कर जाएगा, टूट जाएगा। इसी तरह से आपको छोड़ देना है 5 मिनट 10 मिनट छोड़ देना। नहीं इसके अंदर ठंडा पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालना, इसको वैसे ही छोड़ देना 5-7 मिनट 10 मिनट, जब तक ये पानी बिल्कुल चिल्ड ठंडा न हो जाए तब तक वेट कर लेना है। नहीं तो ऐसे नहीं कि इसके अंदर से कोई चीज पिस्टन को बाहर निकालना। जैसे पिस्टन बाहर निकाले, पिस्टन 2 भाग में बढ़ जाए, पिस्टन क्रैक भी कर सकते हैं, फिर बैंड भी हो सकता है। क्योंकि पिस्टन का जो मेटल बाहर निकालेंगे तो क्या पिस्टन हमारा क्रैक कर जाएगा, फिर बैंड हो जाएगा। इसलिए गर्म पानी में इसको छोड़ देना, बाहर बिल्कुल नहीं निकालना है। इसी यहाँ पर पानी को ठंडा होते जाना। फिलहाल आप 10 मिनट में ठंडा हो या 15 मिनट में ठंडा हो, तब तक इस गिलास को हम साइड में रख दिया। कोई गिलास के पकड़ न ले यार, नहीं तो हाथ पक जाएगा। तब तक इसको साइड में रख दिया। वेट करते हैं 5-10 मिनट 15 मिनट का, जब तक ये पानी बिल्कुल ठंडा न हो जाए। इसमें ठंडा पानी मिक्स करके भी इसको ठंडा नहीं करना है। जितना पानी है उसी में इसको ठंडा होते देना है। तो गर्म क्या हुआ, अभी काफी ठंडा भी हो गया। देखिए गिलास बिल्कुल चिल्ड ठंडा हो गया है। अभी हम हाथ से प्रॉपर पकड़ सकते हैं, बिल्कुल ठंडा होगा। इसको ठंडा होने में तकरीबन 1 घंटा का समय लगे, यानी कि 60 मिनट का तकरीबन समय लगे इसको बिल्कुल चिल्ड ठंडा होने में। अब चलिए इसको हम पिस्टन को इसके अंदर से बाहर निकालो। वाह देखिए ये हमारा पिस्टन है, और ये पिस्टन देख रहा है बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके ब्लैक लग रहा है। बस इससे कोई डिफरेंट नहीं है। इसको प्रॉपर आप पेट्रोल से वॉश करके जिस तरह से बाइक में रिंग फिट कर सकते हैं करते हैं, उसी तरह से पिस्टन के अंदर रिंग डाल करके बाइक में सेटिंग कर दीजिए। बट इस ट्रिक का आप यूज उसी बाइक में कीजिए जिस बाइक में आपको लग रहा है कि बाइक जो है पिस्टन से टनटनाहट का साउंड आने लगता है। जैसे हो गया यामाहा क्रक्स है, हीरो ग्लैमर हो गया, जो ओल्ड मॉडल है, सुपर स्प्लेंडर, इन सभी बाइक में आप इस ट्रिक का यूज करके पिस्टन को आप गर्म कर दीजिए। जिस तरह से हम बताए उसी तरह से गर्म करके बाइक में रिंग डाल करके इंजन को फिट कर दीजिए। कभी नहीं पिस्टन से टनटनाहट का जल्दी साउंड आएगा। क्रक्स या YBR बाइक में किस तरह से रिंग डालते हैं वो वीडियो आप लोग देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वीडियो का आई बटन पर लिंक मिलेगा, आप जाकर वीडियो देख सकते हैं। लेकिन आपको हम एक चीज जरूर बतला रहे हैं, जब भी आप बाइक में ब्लॉक बोर करवाए तो पिस्टन जेन्युइन डालिए, लोकल पिस्टन बिल्कुल भी नहीं। लोकल पिस्टन डालिए तो आपका बोर जो है काफी लंबा समय तक नहीं चलेगा, बाइक तुरंत व्हाइट स्मोक देने लगा। बट इंजन ऑयल भी जेन्युइन यूज कीजिए, लोकल इंजन ऑयल बिल्कुल भी यूज नहीं कीजिए। ये सब भी डिफरेंट आ जाता है पिस्टन फेल करने पे, ब्लॉक फेल होने पे या धुआं देने में। देखिए पिस्टन गर्म करने से हुआ क्या, इस बाइक का जो पिस्टन का ऊपर का जो लेयर है ये काफी हार्ड हो गया एंड क्रोम हो गया। अब ये जल्दी खराब नहीं होगा। इसको जैसे बोलते हैं कि लोहा को गर्म करके पानी चढ़े, वही ट्रिक का यूज किया है पिस्टन के अंदर। अब पिस्टन जल्दी खराब नहीं होगा। आप सोच रहे हैं कि थोड़ा ब्लैक ब्लैक सा लग रहा है, इसको हम वॉश करेंगे तो प्रॉपर सही हो जाएगा। एंड इसके ऊपर पॉलिश पहले जैसा रहेगा, पॉलिश वगैरह खत्म नहीं होगा। टोटल आप डाउट क्लियर कर ले। इस ट्रिक का यूज हम बहुत बाइक में किया है, अभी तक मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ है। आप लोगों को इस ट्रिक का यूज किया तो एक बार कमेंट में बताइए, अगर नहीं किया तो आप एक बार इस ट्रिक का यूज करके देखिए, आपको डिफरेंट देखने को मिल जाएगा। इसी तरह से और भी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।